स्वागत है आप सबका। आज मैं एक बार फिर से बात करने जा रहा हूं उन लोगों के बारे में जो मेरे दिल के बहुत ज्यादा करीब। उन लोगों के बारे में जो रोज हमारी गांड मारते हैं। तो चलो यार, सब मारते हैं हेड बीसी की गांड। योगा करने वाले इन लाहौरियों का कहना है कि रोजाना वर्जिश करने से बीमारियां उनसे दूर चली गई हैं। अरे कोई रोको इसे, कुछ ज्यादा ही दूर चली जा रही हैं बीमारियां, कहीं बॉर्डर ना पार कर दे। यार तुम लोगों को पाकिस्तान से इतना ही डर लगता है? लोगों से तो लगता ही है, लेकिन बीमारियों से भी लगता है। ये तो आज इंडिया वालों ने खुद ही बता दिया भाई। रख दी लानत तेरे मुंह पे। मेरी इंडिया वालों से कोई लड़ाई नहीं है। ऐसे कमीने, बेसी, बकचोद, कुत्ते, कमीने, लोफर और जाहिल को तो छोड़ना नहीं चाहिए। ये लोग चंद व्यूज़ और सब्सक्राइब के लिए अपना ईमान बेच देते हैं। देखो भाई, हमारे लोग हैं, जो करें तुमसे क्या। तुम लोग पहले जाके अपने मुल्क, कंट्री, सोसाइटी, पीपल्स और अपनी रंडियों को सुधारो, फिर करना किसी और पर तनकीद। तो चलो यार, सब मिलकर मारते हैं हेड बीसी की गांड। मुझे तुमसे है कितने गिले, तुम कितने दिन बाद मिले, बोलो इतने दिन क्या किया, क्या किया, क्या किया, क्या किया। तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तुझे याद किया, तेरा नाम। लोग हमें बताएंगे ना, I space username your message into 8881 and call KG on 568-10479 or on 0900-101049. Yes जी पाकिस्तान। अगर इंग्लिश नहीं आती है तो मत बोलो, लेकिन जबरदस्ती इंग्लिश की गांड मारना दंडनीय अपराध है। अगर इस बीसी ने जरा सी भी सर्च मारी होती ना, तो इसको इस वीडियो की बनाने की नौबत ना आती। अब चलें जरा इंडिया की मास्टरानी की इंग्लिश सुनते हैं। संडे में से रविवार। स्कूल वही है, क्लासरूम भी वही है, बस मास्टरनी साहिबा बदल गई हैं। लेकिन जरा इनका गुरु ज्ञान भी देख लीजिए। अब जरा एप्पल और मैंगो की स्पेलिंग भी देख लीजिए। और ये जनवरी फरवरी किस चिड़िया का नाम है, मैडम से सीख लीजिए। मैडम को संडे की स्पेलिंग नहीं आती। संडे का स्पेलिंग क्या पढ़ाती हैं? संडे का SANDE संडे। अब चले एक और दिखा देते हैं इस बीसी को, ताकि इसको पता भी चले कि इंग्लिश आखिर कैसी बोली जाती है इंडिया में। ये काम आसान लगा है या मुश्किल? ये गाय शायद ये कहने की कोशिश कर रही है। अरे बहनचोद, हद हो रखी है। मतलब इंसानों ने मुंह लगाना छोड़ दिया तो जानवरों का इंटरव्यू ले रहा है। और चुदाक मचा देने वाली बात तो ये है कि चचा को भैंस की बात समझ में भी आ गई। रख दी लानत तेरे मुंह पे। अब आए जरा इंडिया के न्यूज रिपोर्टरों के पास, देखते हैं वो क्या करते हैं। ये पूरा जो है मंजर है, और ये फिर ये ग्रुप निकलेगा मोटरसाइकिल से, और फिर देखें ये नजारा जो है एक एक करके, और फिर चलिए। नहीं मतलब कि कौन सा नजारा, अब इस चाचे को कौन सा नजारा दिखाना है हमें इन बाइकों पर। तो चलो यार देखते हैं कि चाचा
कौन सा नजारा दिखाते हैं हमें? हैप्पी होली। Oh my God! A big game of cricket coming up your way in just a little while from now. What we're going to do is take a short little break. The action continues fast and furious right here, right now. Stay with us. Smells so good. Are we rolling? कि ये यहाँ न्यूज रिपोर्टर बनने आई है या सनी लियोन? शर्म तो मगर तुम्हें आती नहीं। तो चलो यार, आज का चुदम चुद को करते हैं खत्म। चलो यार, मिलकर करते हैं वीडियो को लाइक और शेयर। उठाओ डंडा और मारो सब्सक्राइबर पे घंटा।